गोलू नाम का एक मजेदार लड़का था जिसे खाने पीने का बहुत शौक था, लेकिन उसका वजन इतना ज्यादा हो गया था कि लोग उसे देखकर मजाक उड़ाते थे। एक दिन उसकी मम्मी ने कहा, गोलू, अगर तुमने अपना वजन कम नहीं किया तो डॉक्टर तुम्हें चॉकलेट और पिज्जा खाने से मना कर देंगे। गोलू घबरा गया और बोला, मम्मी, अब मैं वजन कम करूंगा। वह तुरंत पास के जिम में गया और ट्रेनर से बोला, सर, मुझे जल्दी से जल्दी पतला बनना है।